कैंप में नौवारद को पहमा टीम में शामिल लियू और विजय चंद ही दिनों में गहरे दोस्त बन गए लियू से पाक चीन दोस्ती और विजय से हम जबानी और शायराना कुर्बत की वजह बनी जब लियू ने बीजिंग का रेशमी रुमाल मुझे तोहफतन दिया तो मैंने कहा शायद रेशम ही वो जादू था जिसके जेर असर मार्कोपोलो बारह सौ इकहत्तर सदी ईस्वी में वीनस से निकलकर चीन जा पहुंचा था वो गालिबन पहला यूरोपीय सयाह था जिसने दूर दराज एशिया की इजादात माशरत इलाकई हालात और जानवरों से यूरोप में बसने वालों को रोशनास करवाया था वीनस वापसी पर से जंग के उसे जेल जाना पड़ा और यहीं उसने अपनी सफरी याददाश्तों को कलम बंद किया तेरह सौ सदी ईस्वी वो जमाना है कि जब वस्ती एशिया से उठने वाले मंगोल बहुत सी खूनी जंगों के बाद तकरीबन पूरे एशिया पर काबिज हो चुके थे उनके दौरे हुकूमत में चीन और यूरोप के दरमियान तजारती रास्ते तश्ल पाए इन रास्तों से गुजर कर न सिर्फ तजारती सामान बल्कि महलिक जरासीम भी यूरोप पहुंचे तेरह सौ सैंतालीस सदी ईस्वी में प्लेग की वबा फैलने से यूरोप की तकरीबन निसफ आबादी लुकमा अजल बन गई लियू ने इस गुफ्तगु को आगे बढ़ाते हुए कहा दूसरी जानब बहरुलकाहल के दूर दराज जजीरे ईस्टर पर पोलिनिजियन लोगों ने शायद अपने अजदाद की रूहों को अमर बनाने के लिए तेरह सौ सदी ईस्वी ही में आतिशिशानी चटानों को तराश कर सैकड़ों अजीम शान मुजस्मे बनाए चिली में मौजूद ये जजीरा और मुजस्मे यूनेस्को ने आलमी अजायबा के तौर पर महफूज कर लिए हैं ये भी तेरह सौ सदी ईस्वी ही की बात है कि यूरोप में बसने वालों को बारूद को हथियारों में इस्तेमाल करने का महलिक ख्याल सूझा वरना यही बारूद चीन में सैकड़ों सालों से आतिशबाजी के फन तक महदूद रहा था तेरह सौ छियालीस सदी ईस्वी में इंग्लिस्तान और यूरोप के दरमियान सौ साल जंग का आगाज हुआ जो चौदह सौ तिरपन सदी ईस्वी तक जारी रही तेरह सौ इक्यासी सदी ईस्वी में इंग्लुस्तान में रिचर्डो के लगाए गए ालिमाना टैक्स के खिलाफ देहातियों ने पहली बार अलम बगावत बुलंद किया दूसरी तरफ चीनियों ने तेरह सौ बासठ सदी ईस्वी में मिंग बादशाहों की हुक्मरानी में खुशहाली का एक सुनहरा दौर देखा जारी है वैल्यूवर्सिटी